हेलो बच्चों, राम राम। कैसे हो सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपनी लाइफ में बहुत बढ़िया कर रहे होंगे। क्लास 12th एनसीईआरटी में जो चैप्टर हम लोग पढ़ रहे थे वो था बायोटेक्नोलॉजी प्रोसेसेस एंड प्रिंसिपल्स। इस यूनिट में हम लोगों ने अभी तक आरडीएनए फॉर्मेशन, सबसे पहले आरडीएनए किसने बनाया, हर्बर्ट बोयर स्टैनली कोहेन, बायोटेक्नोलॉजी की यूरोपियन फेडरेशन ऑफ बायोटेक्नोलॉजी के हिसाब से डेफिनेशन, और इसके बाद हमने कुछ रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स के बारे में, उसकी नेमिंग, और लास्ट क्लास में पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस और आरडीएनए फॉर्मेशन पढ़ लिया था। अब आज की क्लास में हम देखने जा रहे हैं कि सेपरेशन कैसे करते हैं, किसका, आइसोलेटेड सेपरेशन ऑफ आइसोलेटेड डीएनए। मतलब समझ पाए? नहीं समझे होंगे, चलिए मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। मान लीजिए कि ये कोई बैक्टीरिया था, ये किसी बैक्टीरिया का जेनेटिक मटेरियल था, क्रोमेटिन थ्रेड। ठीक, बैक्टीरिया का या किसी भी आम इंसान का जिसके पास एक कोई वर्ड्स दिखा दे रहा हूं, ये एक्स टाइप का जीन था। हमें पता था इसके इस एंड पे GAATTC वाला और इस एंड पे भी GAATTC ये वाला पैलिंड्रोम, यानी इको R1 से अगर इसको काटेंगे तो ये अलग हो जाएगा। एक मोटा मोटी बात हमें और पता थी कि इस जीन में, इस एक्स जीन में कितने बेस पेयर हैं। हमने मान लिया कि इस जीन, इसमें 30, मान लिया कि हमने 1 किलो बेस पेयर है। ठीक, 1 किलो बेस पेयर का मतलब 1000 बेस पेयर है इस जीन में। ठीक, तो अब इस जीन को निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इस पूरे सोल्यूशन को, इस पूरे डीएनए को एक टेस्ट ट्यूब में डालेंगे और उस टेस्ट ट्यूब में अपना इको R1 डाल देंगे। ठीक, इसके पहले की जो प्रोसेस, जो डीएनए निकालने की स्पूलिंग वाली प्रोसेस होती है, उसको एनसीईआरटी बाद में दे रही है, तो हम भी आपको बाद में ही पढ़ाएंगे। हालांकि वो यहाँ पर होती है, उसमें सोडियम लॉरेल सल्फेट और 95% प्योर एथिल अल्कोहल डाली जाती है, जिससे कि इसका डीएनए जेनेटिक मटेरियल ऊपर अलग आ जाता है। ठीक, लेकिन वो एनसीईआरटी यहाँ बता नहीं रही, तो मैं भी अभी नहीं बता रहा हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले हमको इसको तोड़ना है, तो हमने ये इको R1 एंजाइम इसी टेस्ट ट्यूब में साथ में डाल दिया। अब इस बात की तो कोई गारंटी नहीं है कि खाली इन्हीं दो जगह पर ये वाला सीक्वेंस मिलेगा इसको। 5 to 3 था, ये याद रखना। ठीक, ऐसी कोई गारंटी तो है नहीं कि ये सीक्वेंस खाली इन्हीं दो जगह पे होगा, ऐसी सैकड़ों जगह होंगी जहां पर ये सीक्वेंस मिलेगा। ठीक, तो भैया इको R1 का जो काम था, उसने इस क्रोमेटिन थ्रेड को क्या किया, इस क्रोमेटिन थ्रेड को कई सारे, कुछ छोटे, कुछ बड़े, कुछ छोटे, कुछ और छोटे, कुछ और छोटे, कुछ बड़े, और ये हमारा जो जीन जिसकी हमको रिक्वायरमेंट थी X, वो भी। ठीक है, ऐसे तोड़ दिया। ऐसे तोड़ दिया इसने कई सारे उसमें। अब इनमें हमें तो पता नहीं कि हमारा जीन कौन सा है, हमें तो बस इतना पता है कि ये 1 किलो बेस पेयर का है, इसमें 1000 बेस पेयर है, 1000 बेस पेयर। ठीक, हमको तो बस इतना पता है कि इसमें 1000 बेस पेयर है। तो हम क्या करेंगे, डीएनए की एक प्रॉपर्टी है, डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है, डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड। ठीक, अच्छा, एसिड्स की प्रॉपर्टी क्या होती है, एसिड्स वाटर में क्या OH- आयन देते हैं या H+ रिसीव करते हैं। ठीक, लेकिन एसिड्स नेचर में कैसे होते हैं, एसिड्स नेचर में नेगेटिवली चार्ज होते हैं। कैसे होते हैं, नेगेटिवली चार्ज होते हैं। अब ये बात आपको जान करके बड़ी हैरानी होगी, लेकिन भैया देखो, जब आप डीऑक्सीराइबो न्यूक्लियोटाइड का स्ट्रक्चर बनाते हो तो ऐसा ही बनाते हो कुछ। ये एक माइनस, ये एक माइनस, यहाँ पर वो माइनस, यहाँ पर H, यहाँ पर H, यहाँ पर H, और यहाँ पर आपका रिस्पेक्टिव नाइट्रोजनस बेस में भी पिरिमिडीन और प्यूरिन। ठीक, ऐसा होता है।
तुम्हारे सामने देखो नेगेटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज 3 जगह दिख रहा है। तो सीधी सी बात है, केमिस्ट्री जब आपने पढ़ी होगी तो आपने पढ़ा होगा कि नेगेटिव चार्ज जो होता है, नेगेटिव चार्ज वो एनोड की तरफ भागता है। एनोड पॉजिटिव प्लेट होती है, पॉजिटिव प्लेट होती है, तो इसकी तरफ एनायंस आते हैं। एनायंस यानी नेगेटिवली चार्ज आयंस, नेगेटिव आयंस, ठीक। और कैथोड जो होता है इस पे नेगेटिव चार्ज होता है, नेगेटिव प्लेट होती है ये, और इसकी तरफ कैटायंस आते हैं। कौन आते हैं? कैटायंस आते हैं। कैटायंस पॉजिटिव आयंस होते हैं, ठीक। इतना आपने केमिस्ट्री में पढ़ा हो, ठीक। थोड़ा सा रिकॉल करा दिया। ये सारे इतने सारे फ्रेगमेंट्स हो गए थे इसके। अब चूंकि डीएनए के पास नेगेटिव चार्ज है तो वो एनोड की तरफ भागेगा, ठीक। तो हमने बनाया एक सेटअप। क्या बनाया? सेटअप। सेटअप, ध्यान देना। लगभग इतना मोटा एक हमने सेटअप बनाया, और इस सेटअप में इस जगह पे बना दी हमने वेल्स, ठीक। इसमें एक रेफरेंस वाला भी होता है जिसमें बता देता है कि हाँ अगर यहाँ पर आपको कोई बैंड मिला तो वही हमारा जीन है, ठीक। एक रेफरेंस के लिए भी एक सीक्वेंस बना हुआ होता है, ठीक है। तो इन वेल्स में हम अपना वही जो कटा हुआ जो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से काटा हुआ हमने था उसको हमने इसमें ही डाल दिया, इसको पूरे सैंपल को इसी में डाल दिया। तो अब ये सेटअप हमने बनाया कैसे? इसमें ये जो एरिया आप देख रहे हो ये बनाया हमने किससे? एगारोज जेल से। एगारोज जेल से जो मिलता कहाँ से? सीवीड से मिलता है। एगार एगार का नाम सुना होगा आप लोगों ने, जिलेडियम ग्रासिलेरिया से मिलता है, 11th क्लास में पढ़ाया था। खैर ये एगारोज जेल जो है ये सीवीड से मिलता है, और इसकी हमने ये एक प्लेट में, एक ऐसे प्रॉपर प्लेट जैसे होता है ना, उस प्लेट में इसको सेट किया और उससे हमने यहाँ पे वेल्स में सैंपल डाल दिया। और भैया इस तरफ हमने पॉजिटिव चार्ज दे दिया, इस तरफ हमने नेगेटिव चार्ज दे दिया, यानी कैथोड कर दिया नेगेटिव, और इस तरफ हमने दे दिया एनोड, एनोड दे दिया, यानी इस तरफ कर दिया पॉजिटिव चार्ज, पॉजिटिव प्लेट। एनोड पॉजिटिव होता है। अच्छा यहाँ पर हमने डीएनए डाल दिए वाले। डीएनए की प्रॉपर्टी है कि वो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ जाएगा, और इसको इसमें हमने करंट फ्लो कराई। अब डीएनए की प्रॉपर्टी है वो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ जाएगा, ठीक। वो नहीं, डीएनए की प्रॉपर्टी है कि वो पॉजिटिव की तरफ जाएगा क्योंकि खुद वो नेगेटिव है। देखो नेगेटिव नेगेटिव रिपेल करते हैं, ये कैथोड यहाँ पर नेगेटिव था, यहाँ पर हमने डाला तो ये इससे रिपेल हुआ, और एनोड पॉजिटिव है तो ये इसको अट्रैक्ट कर रहा था डीएनए को। इसको मिटाता हूँ, ठीक। तो अब हमको कुछ इस तरह के बैंड्स मिले। एक बैंड ये ऐसा, ये मिला कुछ, ये मिला कुछ, ये एक बैंड मिला, ठीक। ये बैंड मिला, ये बैंड मिला, और एक बैंड होगा ऑरेंज कलर का, मैं बस दिखाने के लिए बता दे रहा हूँ। एक बैंड था जो यहाँ कहीं मिला, ठीक। इसके बाद भी कुछ बैंड मिले जो इससे भी छोटे थे, ठीक। अब इसका मतलब है ये जो फ्रैगमेंट्स थे ये ऐसे सीधे अलग अलग हो गए, ठीक। इस कैथोड प्लेट के थ्रू अलग अलग हो गए, ठीक। तो भैया आपको बताया हमने अब तक क्या कि डीएनए जो है नेगेटिव चार्ज है, नेगेटिवली चार्ज्ड, लिख लेना, हाइड्रोफिलिक मॉलिक्यूल। हाइड्रोफिलिक का मतलब पानी के साथ इसकी बंधुता होती है, नेगेटिवली चार्ज्ड हाइड्रोफिलिक मॉलिक्यूल है कौन? डीएनए, ठीक। तो इसका मतलब क्या है कि नेगेटिवली चार्ज है तो वो पॉजिटिव प्लेट एनोड की तरफ भागना शुरू करेगा। कब? जब हम इसको एगारोज जेल में रखेंगे, ठीक है। एगारोज जेल
हमको सीवीड से मिलता है, और जो एगारोस जेल है उसी का प्रयोग हमने ये जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, इस प्रोसेस को हम कहते हैं जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। क्या कहते हैं? जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। ठीक, इस प्रोसेस में हमने किसका यूज किया? एगारोस जेल का ही यूज किया। ठीक, आरई से डीएनए को कट किया रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से, और उसके बाद इस इन वेल्स में डाल दिया। ठीक, अब इसके बाद साइज के आधार पर फ्रेगमेंट्स कैसे सेपरेट हुए? साइज के आधार पर। देखना, खुद बताना। देखो 4 लोग थे, 4 लड़के थे, रेस में दौड़ रहे थे। एक का वेट था, एक मतलब 100 मीटर रेस हुई, 100 मीटर का एक हीट हुई, तो उसमें 4 बंदे दौड़ रहे थे। एक का वेट था लगभग वही 120 kg के आसपास। ठीक, दूसरे का वेट था 115 kg के आसपास, 110 kg के आसपास। तीसरे का वेट था 70 kg के आसपास, और एक चौथा बंदा था, उसका वेट था लगभग वही 55-57 के आसपास। खुद से बताना, चारों बढ़िया एथलीट हैं, दौड़ने की कैपेबिलिटी अच्छी है, ठीक ठाक, तो चारों में से फर्स्ट कौन आएगा? जो दुबला है वो जल्दी पहुंच जाएगा दूर तक। ठीक, वही चीज़ यहाँ पर भी होती है। देखना, जिन फ्रेगमेंट्स का साइज बड़ा है वो पीछे रह गए, और जो फ्रेगमेंट्स पतले हैं, जिनमें कम बेस पेयर हैं, वो आगे की तरफ आ गए। ठीक, तो इसको बोलते हैं क्या? फ्रेगमेंट्स कैसे सेपरेटेड होते हैं? फ्रेगमेंट्स, एक लाइन लिखती है एनसीईआरटी, फ्रेगमेंट्स गेट सेपरेटेड ड्यू टू सीविंग इफेक्ट। सीविंग इफेक्ट ऑफ एगारोस जेल। सीविंग इफेक्ट का मतलब समझते हो? सीविंग इफेक्ट का मतलब होता है जैसे छन्नी होती है, वैसे कुछ रोकने वाला रेजिस्टेंस सब्सटेंस किसमें? एगारोस जेल में प्रेजेंट है। ठीक, जो कि दौड़ने के लिए रोक रहा है। मान लो कि जैसे हम लोग दौड़ते ही हैं तो उसमें एयर रेजिस्टेंस, एयर ड्रैग सामने की तरफ से लगता है। ठीक, तो जो पतला बंदा है उसको वो ड्रैग कम खींच पाएगा, जो मोटा है जिसका सरफेस एरिया ज़्यादा है उसको अच्छे तौर पे वो एयर ड्रैग परेशान कर पाएगा, उसको देर में पहुंचने देगा। वही सेम चीज़ यहाँ पर लगती है। ठीक है, फ्रेगमेंट्स कैसे सेपरेट हुए? एगारोस जेल के सीविंग इफेक्ट के कारण से सेपरेट हुए। अब ये जब सेपरेट हो गए तो ये ऐसे विजिबल नहीं होते हैं। अब देखना, यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट बात उठ करके आ रही है, ये लिख लिया होगा आपने। अब इनको देखने के लिए हम क्या करते हैं? ये ऐसे, अभी तो ये सेपरेट होगा, अभी तो आपको दिखेंगे ही नहीं, तो अब इसमें हम क्या करेंगे? इसकी स्टेनिंग करेंगे। स्टेनिंग का मतलब इसको वॉश करेंगे, किससे? एथिडियम ब्रोमाइड से। किससे? एथिडियम ब्रोमाइड से। याद रखना, इंपॉर्टेंट है, इसीलिए बहुत प्यार से लिख रहा हूँ। एथिडियम ब्रोमाइड से स्टेन करेंगे, और स्टेन करने के बाद यूवी लाइट में देखेंगे। किसमें? यूवी लाइट में। अल्ट्रा वायलेट लाइट जो होती है उसमें इसको देखते हैं। ठीक, तो हमको ब्राइट ऑरेंज कलर के बैंड्स मिलते हैं। ब्राइट ऑरेंज कलर के बैंड्स। ये ब्राइट ऑरेंज कलर के बैंड्स मिले। अब इस बैंड में ये इंपॉर्टेंट था, तो इसको यहाँ से ऐसे ही चाकू से या ब्लेड से काट करके इतना पोर्शन उठा लेंगे हम लोग। ठीक, ये हमें पता चल गया। रेफरेंस वाला भी यहीं साथ में चल रहा है बगल में, तो हमें पता है कि ये वाला जीन आएगा हमारा। तो इसको ऐसे उठा लिया चाकू से काट के, और इसके ऊपर आगे जो काम करना है हमको, इसको जहाँ पर भी डालना है, जैसे मान लो कि हमको वेक्टर के साथ इसको जोड़ना है, तो उसको रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाना है, तो इसको उस काम में यूज कर लेंगे। तो देखो, डीएनए कट ऑफ थ्रू द जेल, और नीट में कई बार पूछा गया प्रश्न, दिस प्रोसेस इज कॉल्ड इल्यूशन। क्या कहते हैं? इल्यूशन कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट बात है। डीएनए को ऐसे ही काट करके चाकू से उस जेल से निकाल लेते हैं, और इस प्रोसेस को इल्यूशन कहते हैं। फिर इसके बाद इसको फर्दर यूज में लेते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। ये जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस का टॉपिक आप सभी को समझ में आ गया होगा। अगली वीडियो में हम बात करेंगे जो प्लाज्मिड होते हैं उनके बारे में बात करेंगे।
तो जो पिछली वीडियो थी उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप सभी लोग देख लेना जा करके, और इसके अलावा प्लेलिस्ट भी बना करके डाल दूँगा। ठीक है, जय श्री राम, राधे राधे।